112 9L बामुकाबला चूरी खोखरा। आमिर खान गुड प्लेयर जी, आतिफ शेल कह रहे हैं जी। 6 रन, बहुत ही खूबसूरत शॉट लेग साइड की जानब एंड अदर 6 बाय मानिका। गुड शॉट टू द ऑफ साइड, फील्डर मौजूद, अच्छी फील्डिंग का मुजाहरा, बॉल रोकने में कामयाब, यकीनी तौर पर 4 रन रोक लिया जी। सर क्लियर नहीं नजर आ रहा, भाई क्लियर कर देता हूँ जी, साफ करना पड़ा आपको। आमिर भाई को सलाम दे देता हूँ भाई, आमिर भाई अभी नहीं है मेरे पास जी। स्टेट की जाना बहुत ही खूबसूरत शॉट, यकीनी तौर पर 6 रन। तैमूर साहब बहुत शुक्रिया जी, कामना रजा है जी। भाई नंबर सेंड कर दे कोई भी ऑर्गेनाइजर का। बहुत ही खूबसूरत शॉट लेग साइड की जानिब, फील्डर मौजूद, मिस फील्ड हुई, बॉल फंबल हुआ, लेकिन बॉल पकड़ने में कामयाब और 2 रन लेने में कामयाब यहाँ पे हमजा, और उनका साथ दे रहे हैं मानी काठिया। सलमान स्पोर्ट्स का बल्ला हाथों में थामे हुए सामना करेंगे मजहर, 112 9L की नुमाइंदगी कर रहे हैं मजहर, सामना करेंगे हमजा का। हड़प्पा की टीम के बैट्समैन। ओ अच्छा बॉल, अच्छा कमबैक बॉलर की जानिब से। भाई 34 का मैच कब है? भाई 34 का मैच हो गया जी। आमिर की टीम का कल मैच है जी, आमिर स्टार की टीम का मैच होगा जी कल। मजर है जी, लेग साइड की जानिब बहुत ही उम्दा कोशिश फील्डर की जानिब से 4 रन रोकने के लिए, लेकिन नाकाम हुए। असगर आ गए जी, नए आने वाले बॉलर हैं जी असगर। 112 9L की टीम की नुमाइंदगी करें असगर, सामना करेंगे मानी काठिया, कैप्टन ऑफ हड़प्पा टीम। स्लो वन डिलीवरी और बोल्ड करने में कामयाब असगर, क्या बात है जी, विकेट लेने में, बड़ी विकेट लेने में कामयाब हुए जी। असगर आए और बॉल की ऑफ साइड की जानिब खेल दिया, फील्डर है मौजूद, अच्छी फील्डिंग का मुजाहरा, यकीनी तौर पर 4 रन रोकने में कामयाब। भाई नंबर दे दो सनी, आमिर भाई का नंबर दे दो, ठीक हो गया, आमिर भाई का नंबर दे देता हूँ जी। अमजद अली तनहा जी, वाजिबात तैमूर भाई बहुत शुक्रिया जी। अकील शाह आ गए हैं जी, अकील शाह, वेलकम टू द लाइव वीडियो। अकील शाह भाई वीडियो शेयर कर दे ग्रुप टाइमलाइन और पेजेस पर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ 134 9L 4315 101 4 रन सी। टीम इंटर करवानी है किसी ने, 99 सनी आमिर का टीम का कब मैच है जी? कल मैच है जी। बॉल उठाकर खेल दिया, बॉल हवा में, फील्डर बॉल के नीचे, कैच पकड़ने में कामयाब, बहुत ही खूबसूरत कैच पकड़ने में कामयाब। हाथों में थामे सलमान स्पोर्ट्स का बैट, सामना करेंगे असगर का। शेड की जानिब खेल दिया, बहुत ही खूबसूरत शॉट, यकीनी तौर पर 6 रन। व्हाट अ 6, व्हाट अ ग्रेट हिट बाय वक्कास विकी। आते ही पहली बॉल पर गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर फेंक दीजिए वक्कास। 2 ओवर के इख्तिताम पर 36 रन हो चुका है जी, 36 रन हो चुका है 2 ओवर। बॉलर नेम फारूक, सामना कर रहे थे जी हमजा। व्हाइट बॉल अंपायर की जानिब से, व्हाइट बॉल का इशारा। इसके साथ हमजा है सामने, अकील शाह। हेलो तैमूर जी, अकील भाई क्या हाल है जी आपका? भाई आप वीडियो शेयर कर दें। अकील शाह हैं जी मेरे साथ, 39 12 शीचादनी से ताल्लुक। बहुत ही खूबसूरत शॉट शेड की जानिब, 6 रन के लिए खेल दिया हमजा की जानिब। बहुत अच्छा स्कोर जा रहा है, बिल्कुल जी अच्छा स्कोर जा रहा है। ये कहाँ हो रहा है भाई? ये 134 9L साहिवाल में। अनदर ग्रेट हिट एंड ग्रेट 6, बहुत ही शानदार छक्का हमजा की जानिब से, एंड अदर 6, व्हाट अ 6, क्या बात है जी, आउटस्टैंडिंग, आउट क्लास 6 लगाते हैं जी हमजा, बहुत ही शानदार। और विकेट पर मौजूद डेंजर मैन हमजा, बॉल हवा में और 2 रन के लिए बाउंड्री लाइन से बाहर। भट्टी के मैच का क्या बना भाई? भट्टी का मैच हार गया जी, अल्लाह का शुक्र है जी, कर दिए वीडियो शेयर, बहुत शुक्रिया यार। मेरी टीम इंटर करवा दें, ठीक हो गया अकील शाह, आपकी टीम इंटर करवा देता हूँ जी। 39 12 की टीम आप बोले, बेफिक्र हो जाए, नंबर पहुंच जाएगा। हमजा गुड प्लेयर। अकील भाई आपकी टीम इंटर हो जाएगी जी, आप खेलने के लिए तैयार हो जी। अच्छा टूर्नामेंट, बहुत जबरदस्त टूर्नामेंट, लेग साइड की जानिब खेल दिया 6 रन के लिए। बहुत ही
और आउट हो गए जी, आउट हो गए हैं हमजा। बहुत ही शानदार इनिंग्स खेली गई हमजा की जानिब। 61 रन बनाए हैं जी मानी काठिया की टीम ने, और स्कोर करना हो गया 62 रन करना होंगे जी। ऑर्गेनाइजर जब्बार, एक शुक्रिया बाई बाई स्पोर्ट्स के जी, बहुत ही जबरदस्त बॉल हमजा की जानिब से। हमजा है जी जैसा कि यंगस्टर भैया, आपका शुक्रिया जो 34 में रौनक लगी हुई है जी, बहुत शुक्रिया जी। आप दोस्तों का भी शुक्रिया जो मेरी वीडियो लाइक करें और वीडियो शेयर कर रहे हैं जी। मामू भट्टी का दूसरा मैच कब है? शानदार बॉलिंग जारी है जी इस वक्त हमजा की जानिब से। क्या बात है जी, कैच ड्रॉप, कैच पकड़ लेते तो बहुत ही शानदार कैच होना था। विकेट कितने कदम का रखा हुआ है भाई? 24 से 25 कदम का है जी। इसके बाद मैच 73 फाइफल बा मुकाबला 84 9। ओ क्या बात है जी, क्या बात है जी, बहुत ही शानदार बॉलिंग यहाँ पे हमजा की जानिब से। ऑल राउंड परफॉर्मेंस दे रहे हैं यहाँ पे हमजा, बहुत ही शानदार और धुआंधार बैटिंग की गई, और उसके बाद अब कर रहे हैं जी वो बॉलिंग। डिवीजन मैनेजर है ये हमारे, बहुत ही अच्छे भाई हैं। 134 के ऑलराउंडर पाको की है नीला वकास, और इसके साथ ही वाइट बॉल लेग साइड की जानिब, वाइट बॉल, नो प्रॉब्लम। चौधरी मुजम्मल कह रहे हैं जी, बहुत शुक्रिया भाई, वीडियो जरूर शेयर करते हैं। और आप दोस्तों को मैं बताता चलूं कि ये जितने भी मैचेस हो रहे हैं वो ये मेरे ख्याल में आने वाले टाइम चीचा वो सईद अहमद आ गए जी भाई। भट्टी टूर्नामेंट से आउट हो गया है भाई, पता नहीं मुझे, अभी मैं पूछ देता हूँ। भट्टी 11 बाहर होगी कि अभी चांस है? चांस है भाई उनके लिए, भट्टी 11 134 9L के लिए अभी चांस है, हारने वाली टीम के लिए अभी चांस है भाई। इस टूर्नामेंट की इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो भी टीम हारती है ये मैच उसके लिए एक चांस रखा गया जी, एक चांस जरूर होता है जी। कमाल है बॉलर, बिल्कुल जी, बहुत ही शानदार बॉलिंग कर रहे हैं जी भाई। मैं आपको बताता चलूं कि मेरे पेज पंजनद स्पोर्ट्स और चीचा वतनी प्रीमियर लीग पर भी आपको अवेल होंगे जी भाई। अपना फेस भी दिखाएं ओवर के बाद। ठीक हो गया, अब्दुल्ला साजिद जाटन जी मेरे साथ। वो अच्छी होती है फैसल फोर मैन के लिए, साथ में वो इस टाइम ग्राउंड में मौजूद नहीं है, ग्राउंड में नहीं आ सकते। जनाब साजिद भाई इलेक्ट्रॉनिक्स की जाने से भाई सॉरी, हम आपका नाम तो नहीं लिख सके, लेकिन आपकी ये हमसे मोहब्बत है, आपकी ये नवाजिश है, आपका शुक्रिया, आपने हमारे साथ इतना ताल्लुक किया और मेरे भी हौसला अफजाई की। ये असल स्पोर्ट्स में गुजारा होता है। चलिए शुक्रिया सर, अल्लाह आपको ज़्यादा से ज़्यादा दे। बहुत ही खूबसूरत बॉल, पता चलूं बैट्समैन नेम की शुएब। आमिर को भी बोलो कि कल मैच के लिए रेडी है जी, वो रेडी हैं जी, मैच के लिए रेडी हैं जी। क्या बात है जी, आउट क्लास आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है जी हड़प्पा की टीम की। दोनों शोबों में आउट क्लास परफॉर्मेंस है जी हड़प्पा की टीम की। मानी काठिया की टीम है जी हड़प्पा। बहुत ही खूबसूरत शॉट लेग साइड की जानिब, इसी बॉल का इंतजार था। बैट्समैन को 6 रन के लिए खेल दिया जी। प्लेयर और टूर्नामेंट को एक कदम बैठ दिया जाएगा। और साथ में पता चलूँ भट्टी स्पोर्ट्स बिग स्पॉन्सर है हमारे साथ, इन्होंने बड़ा तामत किया है, हमें के बेहद मशहूर है। 2 रन रसूला भट्टी साहब मशहूर है, सरी आपकी मोहब्बत है, आपकी नवाजिश है 34 साल के साथ। और मैं पता चलूँ इनके पास हर किस्म के बैट, हर किस्म के ट्राउज़र और हर किस्म के निक्कर इनके पास मौजूद है। नाइकी, आडिडास बड़े ब्रांड हैं। अंडर आर्मर जैसा कि इस साल बहुत मशहूर हुआ है, बड़ा फेमस हुआ है, बहुत बड़ा ब्रांड है। इनके पास ये हर चीज़ अवेलेबल होगी। सबकी उम्मीद अहमद साहब से, जैसा कि आपने सुनकर लिया होगा कि उन्होंने लेग साइड की जानिब खेल दिया। फील्डर मौजूद, रन आउट होने का खतरा, लेकिन समझने में कामयाब और बच के जी। अहमद नवाज रंधावा आ गए जी भाई जी। अलिफ 100 का मैच कब है? आज मैच है अलिफ 100 का।
और मैं साथ में कहता चलूँ बिल्कुल जी, पहला मैच हो चुका है, दूसरा मैच अभी होगा जी उनका। हड़प्पा की ग्राउंड में यकीनी तौर पर ये मैच जीतने में हो जाएगी कामयाब। मेरे ख्याल में 84 दोनों टीम्स का इसके बाद फौरी बाद मैच होगा जी। 184 में मुकाबला और अब माइक आपके पास 73 रन आउट होने का खतरा। और जो कि शायकीन क्रिकेट इस ग्राउंड में मौजूद हैं उन तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके अलावा मैं टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर जिन्होंने इतना अच्छा मेला इस साहिवाल की जमीन पर सजाया उनको भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत ही खूबसूरत टूर्नामेंट 134 साहिवाल की सरजमीन पर ये हो रहा है। मेरे पेज पंजनत स्पोर्ट्स और शीशावती प्रीमियर लीग के दोनों पेजेस को दोनों पेजेस को लाइक करें और शेयर करें। 4 रन हड़प्पा का मुकाबला 112 बहुत ही खूबसूरत और शानदार मैच देखने को मिला। बिल्कुल, इसके अलावा मैं बेहद मशहूर हूँ भाई इलेक्ट्रॉनिक्स साहिवाल की जानब से जिन्होंने एक जूसर ब्लेंडर का मेरे लिए ऐलान किया। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का, आपकी चाहत का। भाई इलेक्ट्रॉनिक्स साहिवाल। मैच शुरू होने जा रहा है जी। हड़प्पा की टीम ने यह मैच जीत लिया जो कि मैच